Dear student, good morning to all of you. Today we discuss here the unit number 15, what here the hydrocarbon, in which we take the what here the subtopic of this hydrocarbon called what here the alkene. ठीक है बेटा, पहले से पहले लेक्चर में क्या देखा था हमने, what is hydrocarbon and types of hydrocarbon, जो मैंने इससे पहले लेक्चर में देखा था. इसके बाद हम देखने वाले बेटा, what is the second topic of the hydrocarbon called the alkene. क्लियर है बेटा? So we take the topic here the alkenes. The alkane is also called as what here? The paraffins. What here? The alkane is also called as the paraffins. So first of all, what is alkane? So alkane is defined as, what defined as? The saturated hydrocarbon which contain a carbon-carbon single bond called as the alkane. What here beta? Alkane. So any saturated hydrocarbon which contain a carbon-carbon, what here? The single bond, that's why it is called as alkene. Clear hai beta? Okay beta, for example, the especially the 10 member of alkene, we told us about it, the methane, ethane, propane, butane up to decane, all these are member of what here? The alkene. Clear hai beta? Okay, now, alkene is defined what here beta? It is a saturated hydrocarbon which contain a carbon-carbon single bond called as alkene. Now, second question, why alkene is called as a paraffins? What is it? So, why the alkene is called as a paraffin? So, the alkene called as a paraffin. So, it is defined as the paraffin or what here? The paraffin or alkene is a less chemically react to toward the some what here? Chemical. And which have the less affinity toward the what? The chemical. Clear beta? Why alkane is called as paraffin? Yeah, okay beta. It is defined as the alkane which contain a carbon-carbon single bond and which have the what here? This carbon-carbon single bond which have the what? Covalent in nature. Covalent in nature. Second, first topic, first point what here? Why the alkane is called as paraffin? So first point what here? The alkane contain a carbon-carbon single bond and this single bond are covalent in nature. Point number second, what here? Less chemically reactive. Third point, less affinity, less what here? Affinity. That's for this three reason. So alkane is called as a paraffins. Clear beta? Yaad rakho beta. So the alkane is, why alkane is called as a paraffin? So the alkane which have the carbon-carbon single bond, this single bond show the which nature? Covalent in nature. Second, less chemical reactive and less affinity toward the what? Less affinity towards some chemical, towards some chemical, that's why the alkane is called as a paraffins. Clear beta? Now point number second here, the what is a general formula of water? What is a general formula of alkane? It is also important topic here. So the general formula is what here? CnH2n+2. It is a general formula of alkane. Clear beta? So this n indicate what? This n indicate number of what here? The carbon atom. This n indicate what here beta? So this n indicate what? The number of what? The carbon atom. This H is my number of hydrogen, this plus 2 digit here. Take yaad rakho beta, a question aata exam mein, what is a general formula or which is general formula of the alkane? So CnH2n+2. Theek hai beta? Now how many members of alkane?
so we take here the topic here, the members of alkene 10 here: methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, olefin, decane. Now this formula help to determine the number of hydrogen in the members of alkene. How? So we take here example beta, okay? So we take example here first. The first example of the member of alkane is called what here beta? The first is called as a methane. Clear? Now methane, which contain how many carbon? It contain one carbon and four hydrogen. It is a first member of alkane called as methane. Name methane, formula CH4. Now this formula are used to determine the number of hydrogen in the what here, the alkane. अब इसका फॉर्मूला का यूज़ किया दिखते हैं बेटा हम लोग। हाँ, अब इसको कैसे यूज़ करेंगे बेटा, देखो यहाँ पर। तो वी यूज एयर वाट द हाउ मेनी कार्बन, सो वी पुट अप द नंबर ऑफ कार्बन इन दिस फॉर्मूला, ठीक है? सो इट कंटेन हाउ मेनी कार्बन, C1। वाई C1? बिकॉज मिथेन कंटेन हाउ मेनी कार्बन, वन कार्बन। फॉर्मूला यूज़ कर रहे बेटा हम लोग, ठीक है? C1। नाउ दिस C1 इंटू हाउ मेनी, इंटू वाट हियर, टू, ओके, इंटू वॉट हेयर द टू प्लस टू। नाउ वेट हेयर, टू इंटू वन टू, टू प्लस टू हाउ मेनी, फोर। इट मीन्स विद द हेल्प ऑफ दिस फार्मूला वी डिटरमाइन द नंबर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है? यहाँ कार्बन वन है बेटा, एच कितने, फोर है, तो टू इंटू टू वॉट हेयर, टू प्लस टू, फोर। सो वी टेक नंबर ऑफ हाइड्रोजन वॉट हेयर, द फोर। सेकेंड एग्जाम्पल हेयर वी टेक नंबर टू, इथेन, मॉलिकुलर फॉर्म वॉट है C2H6, इज अ मॉलिकुलर फॉर्म इथेन। हाउ टू डिटरमाइन द नंबर ऑफ हाइड्रोजन, यहाँ पे सिक्स है, सिक्स इसमें यूज करना है आपको, यहाँ पे आपको सॉल्व कर सकते हैं सिक्स यहाँ पे। तो हाउ मेनी कार्बन, टू, सो टू इंटू टू प्लस टू, तो हाउ मेनी, टू इंटू टू, फोर, फोर प्लस टू, सो फोर प्लस इक्वल टू वॉट हेयर, इट कंटेन अ फोर, इट कंटेन अ सिक्स। इट मीन्स इट कंटेन अ टू कार्बन एंड सिक्स हाइड्रोजन। थर्ड ईयर वाट ईयर, थर्ड नंबर, थर्ड वाट ईयर, प्रोपेन, फार्मूला C3H8। हाउ टू सॉल्व फ्रॉम दिस विद हेल्प दिस फार्मूला, सो हाउ मेनी कार्बन, थ्री कार्बन, C3 इंटू हाउ मेनी, टू प्लस टू इक्वल टू हाउ मेनी, थ्री इंटू टू, यस बेटा, सिक्स, सिक्स प्लस टू वाट ईयर, एट। यानी कहने का मतलब बेटा, विद द हेल्प ऑफ दिस जनरल फार्मूला ऑफ अल्केन वी डिटरमाइन द नंबर ऑफ हाइड्रोजन। ये कार्बन पता है आपको कितने कार्बन होते हैं, सिर्फ यहाँ से एच आप निकाल सकते हैं। अगर आपको ये फार्मूला अगर नहीं याद है, अगर आपको पार्ट करना है, तो ये फार्मूला का यूज़ करके आप वो हाइड्रोजन को मतलब निकाल सकते हैं इजीली, ठीक है? सो नंबर ऑफ कार्बन याद रखो, एच आप ये फार्मूला को यूज़ करके निकाल सकते हैं इससे, ठीक है? नंबर नेक्स्ट ईयर वाट, फोर्थ वाट, ब्यूटेन, फॉर्मूला C4H10। हाउ टू सॉल्व, C4 इंटू टू प्लस टू इक्वल टू हाउ मेनी, 10। नंबर फाइव वाट हियर, पेंटेन, फार्मूला C5H12, C5 इंटू टू प्लस टू इक्वल टू वाट हाउ मेनी, 12। इस तरीके से बेटा आपको नंबर सिक्स हेक्सेन, सेवन हेप्टेन, देन सेवन एट नाइन टेन वाट ईयर, हेप्टेन ऑक्टेन नोनेन डिकेन, ये आपको होमवर्क सॉल्व करना है। आपको फार्मूला आपको पता है, फार्मूला यूज करना है और आपको इस तरीके से फार्मूला इसको सॉल्व करना है। इट मीन्स दिस जनरल फार्मूला यूज टू हेल्प हाउ टू मेमोराइज द नंबर ऑफ हाइड्रोजन इन द वार्ड मेंबर ऑफ अल्किन, ठीक है? अगर नेम पता है आपको, नंबर ऑफ कार्बन पता है, मीथेन है तो कार्बन नंबर याद रखना है, तो इससे आप फार्मूला निकाल सकते हो। मीन्स विद द हेल्प ऑफ दिस जनरल फार्मूला वी डिटरमाइन द और राइट द मॉलिकुलर फार्मूला ऑफ मेंबर ऑफ अल्केन, ठीक है बेटा? मीथेन नंबर फर्स्ट कार्बन, सेकंड, तरीके से कार्बन अगर याद है इजीली आपको, ट्रिक है, तो आप ये फार्मूला यूज करके इस तरीके से फार्मूला बना सकते हैं। इसको मतलब आप क्या करना है, इसको कैलकुलेट करना है, बाद में फार्मूला आपको लिख सकते हैं आप, ठीक है? तो क्या टॉपिक स्टार्ट किया था बेटा हमने, व्हाट इज अल्केन। अल्केन मीन्स अ सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन विच कंटेन अ कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड कॉल्ड इज अल्केन। व्हाई अल्केन इज कॉल्ड इज अ व्हाट, द पैराफिन। सो इट इज थ्री रीजन हियर
सो अल्केन विच कंटेन कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, दिस सिंगल बॉन्ड शो द विच नेचर, कोवेलेंट इन नेचर एंड लेस केमिकल रिएक्टिविटी एंड लेस अफिनिटी टुवर्ड द व्हाट सम केमिकल, दैट्स व्हाई अल्केन इज कॉल्ड एज अ पैराफीन। क्लियर बेटा? नेक्स्ट हियर जनरल फार्मूला ऑफ अल्केन व्हाट हियर, सी एन एच टू एन प्लस टू इंडिकेट नंबर ऑफ द कार्बन एटम। सो विद द हेल्प ऑफ दिस जनरल फार्मूला, इसका यूज करके हम लोग, ठीक है, विद द हेल्प ऑफ दिस फार्मूला वी डिटरमाइन द मॉलिकुलर फार्मूला मेंबर ऑफ अल्केन। फॉर एग्जाम्पल व्हाट हियर द मिथेन सी एच फोर। अब सी एच फोर कैसे आता है बेटा, यहाँ पे इसको कैलकुलेट करेंगे, नंबर ऑफ एच निकालेंगे, उसको बाद में इसका यूज करेंगे। यानी पहले आपको ये सॉल्व करना है, ये सॉल्व करने के बाद आपको ये फार्मूला निकाल सकते हैं, ठीक है, ये सेम थिंग है यहाँ पे, ठीक है। मैंने अभी इजी आपको पहले ले लिया यहाँ पर, लेकिन आपको ट्रिक क्या बता रहा हूँ, पहले आपको नेम लिखना है, सॉल्व करना है, बाद में फार्मूला बना सकते हैं इससे, ठीक है। थर्ड फोर्थ, ठीक है, देन लास्ट पार्ट हियर द फिफ्थ पेंटेन हेक्सेन हेप्टेन ऑक्टेन और डीकेन आपको सॉल्व करना है, और आपको विद हेल्प ऑफ दिस जनरल फार्मूला वी प्रिपेयर्ड अ मॉलिक्यूलर फार्मूला, ठीक है। हियर द रिएक्टिविटी डिपेंड अपॉन द व्हाट द साइज, इफ द एटम इज द लेस साइज विच इज मोर रिएक्टिव, द एटम विच इज द व्हाट हियर द हायर साइज, सॉरी द एटम विच इज द लेस साइज विच इज द लेस रिएक्टिव एंड द एटम विच इज द हाई साइज विच इज व्हाट हियर द हायर रिएक्टिविटी, ठीक है। सो हियर द अल्केन्स और पैराफीन इज द लेस रिएक्टिव, कोवेलेंट इन नेचर एंड अफिनिटी टुवर्ड्स सम केमिकल रिएक्शंस, ठीक है। इसके बाद टॉपिक जो रहेगा बेटा हमारा क्या रहेगा, व्हाट द प्रिपरेशंस ऑफ द अल्केन्स, हाउ टू प्रिपेयर अल्केन, कॉल्ड द प्रिपरेशन ऑफ अल्केन्स, देन फिजिकल प्रॉपर्टी, देन केमिकल प्रॉपर्टीज। इस तरीके से बेटा जो हाइड्रोकार्बन है उसके तीन पार्ट किया उसने, अल्केन अल्किन अल्काइन, उसमें शिफ्ट किया एरोमेटिक कंपाउंड, ठीक है। इन न्यू सिलेबस में जो है तो इससे पहले जो ओल्ड सिलेबस था आपका उसमें तीन चैप्टर अलग थे, अल्केन अल्केन अल्काइन वो अलग था, लेकिन ज्वाइंट किया यहाँ पे न्यू सिलेबस की वजह से, तो तीनों जो टॉपिक है उसको एक यूनिट में हाइड्रोकार्बन बनाया, नेम हाइड्रोकार्बन लिया उसके, और उसको टॉपिक क्या है अल्केन है अल्कीन अल्काइन और फोर्थ एरोमेटिक कंपाउंड। ओके, इजी टॉपिक है, आपको अच्छे से बेटा पढ़ना है। थैंक यू सो मच।